ये देखो भाई लोग, हम लोग ताल खा रहा है। ताल ताल ये मुतन्ना है, ये धर्मेंद्र भाई, और मैं सलमान खान। ये देखो, और हम लोग कितना दूर आया है आप लोग को मैं दिखाता हूँ। ये देखो एकदम देश के बाहर, दूर दूर तक कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ये देखो पूरा देश के बाहर में आया है। साला इधर से जाओ तो 3 किलोमीटर, इधर से जाओ तो 3 किलोमीटर, इतना दूर में आया है हम लोग। बॉर्डर पार करके आया हम लोग। बॉर्डर पार करके आया हूँ। इतना ताल गिरा दिया ऊपर चढ़ के, इतना सारा ताल। धर्मेंद्र खाता ही है, पूरा ताल खा गया धर्मेंद्र। इसको लेके जाएंगे। हाँ, मुतन्ना ताल खा लिया, मैं भी खा लिया। जाएंगे हम। इतना दूर आया है भाई, ईरोड से भी और बहुत ज़्यादा दूर है। हम लोग ताल खा लिया काटिंग करके। अभी चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।